एम डॉक्टर स्मृति जोशी। मैं एक होम्योपैथिक कंसल्टेंट हूँ और आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो है कॉफ़ के क्या क्या सिम्टम्स हैं और उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन क्या क्या हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि कॉफ़ होता क्या है। एक्चुअली कॉफ़ हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में होने वाले इन्फेक्शन की वजह से होता है एंड इट्स अ कॉमन रिफ्लेक्स एक्शन टू क्लियर आर थ्रोट ऑफ म्यूकस एंड फॉरेन इरिटेंट्स। तो जो वो कॉफ क्या होता है, हमारे अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो इन्फेक्शन की वजह से म्यूकस जमा हो जाता है उसको बाहर निकालने के लिए एक रिफ्लेक्स एक्शन होता है। ये बहुत सारी कंडीशन में हो सकता है, एक्यूट कंडीशन में भी हो सकता है, क्रॉनिक कंडीशन में भी हो सकता है। इफ़ इट्स इन एक्यूट कंडीशन दिस लास्ट फॉर 3 weeks or 2 weeks, and if it's in a chronic condition it may be last for 8 weeks or more than 8 weeks. ये बहुत सारे इन्फेक्शन की वजह से हो सकता है, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, वायरल इन्फेक्शन हो गया और निमोनिया के केस में हो गया, ब्रोंकाइटिस के केस में हो गया। इन सभी केस में क्या होता है कि कॉफ बहुत ज़्यादा बनना चालू हो जाता है। अगर आप बहुत समय से कोई मेडिसिन ले रहे हैं, ऐसी मेडिसिन जो कॉफ प्रोड्यूस करती है, या आपको एस्थमा का प्रॉब्लम है तो उस केस में भी कफ बहुत ज़्यादा बनता है। उसके बाद अगर आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हैं कोल्ड को लेके, अगर आप एक रात पहले कहीं ठंड में गए हैं और आप बहुत एलर्जी के कोल्ड वेट एयर को लेके और तुरंत नेक्स्ट डे से आपको कॉफ स्टार्ट हो गया, या आपने कुछ ठंडा खा लिया रात में और अगेंस्ट नेक्स्ट डे से आपको कॉफ चालू हो गया। और जनरली ये 2 टाइप से होता है, वेट होता है और ड्राई होता है। और समटाइम्स कॉफ के साथ जो होता है वो स्पूटम या जो अपना बलगम होता है वो निकलता है। अगर ये वेट होता है तो जब हम खांसते हैं तो हमें खांसी की अंदर से बलगम की गड़गड़ आवाज़ आती है, तो वो वेट कंडीशन होती है। और अगर हम खांसते हैं और हमें बिल्कुल भी साउंड कोई आवाज़ नहीं आती है खांसने की, तो उसको हम ड्राई खांसी कहते हैं, वो ड्राई होता है। और समटाइम्स हम जब खांसते हैं तो हमें आवाज़ आती है गर्र गर्र और उसमें से बलगम भी निकलता है। तो बलगम का भी कैरेक्टर होता है कि वो येलो कलर का है, वाइट कलर का है, येलोइश ग्रीनिश कलर का है, तो उस पर हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन डिफाइन होती है। अब मैं बात करती हूँ होम्योपैथिक मेडिसिन कॉफ़ के बारे में। तो कॉफ़ की बहुत सारी होम्योपैथिक मेडिसिन होती हैं, जैसे कि स्पॉन्जिया हो गया, रैनिया हो गई, एपिकॉफ हो गई, कैलिबिक हो गई और नक्सोमिका, हायोसाइमस और सीपिया एंटिमटाट, ऐसी बहुत सारी मेडिसिन होती हैं जो कॉफ़ के लिए होम्योपैथी में होती हैं। बट जो सिम्टम हमारा सूट होता है, जो सिम्टम हम दे रहे होते हैं, उसके हिसाब से होम्योपैथी में हम मेडिसिन लेते हैं। जैसे कि स्पॉन्जिया, अगर आपको सुबह से खांसी है और रात तक खांसी बनी ही हुई है, आप खांसते ही जा रहे हैं और वो अगर ड्राई नेचर की है तो स्पॉन्जिया बहुत अच्छा काम करती है। अगर आप खांस रहे हैं और कॉफ बाहर नहीं निकल पा रहा है तो उस केस में एंटिमटैट बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। अगर आपको वोमिटिंग है कॉफ के साथ, जैसे वोमिटिंग हो जाती है, बार बार आपको वोमिटिंग हो रही है, हर बार जब आप खांसते हैं तो आपको वोमिटिंग होने लग जाती है और आप वोमिटिंग के बाद आपको अच्छा भी लगता है, तो एपिकॉफ बहुत अच्छी मेडिसिन है। जैसे कि अगर कफ के साथ आप खांस रहे हैं और बलगम की आवाज़ आ रही है तो ल्यूमिक्स बहुत अच्छी मेडिसिन होती है। उसी प्रकार से अगर जैसे बहुत पेशेंट हमारे पास आते हैं जो हमें बोलते हैं कि हमें सुबह बहुत ज़्यादा खांसी होती है जब हम सो के उठते हैं, तो उस केस में सीपिया बहुत अच्छा काम करती है, नाक्सोमिका बहुत अच्छा काम करती है। कुछ लोग होते हैं जो हमें कहते हैं हमें कि हमें मिडनाइट एग्रेवेशन है, रात में अचानक से हमें खांसी स्टार्ट हो जाती है, सुबह तक होती रहती है, तो उस केस में आरसल बहुत अच्छा काम करती है, काली बाइक्रोम अच्छा काम करती है और थूजा बहुत अच्छा काम करती है। समटाइम्स कुछ लोगों को मिड डे एग्रेवेशन होता है कि दिन में अचानक से बहुत ज़्यादा खांसी चलने लग जाती है, तो उसमें यूफ्रेशिया, मैग्नम एसिटिकम, फेरमैक, ये मेडिसिन हैं जो कि बहुत अच्छा काम करती है। फिर उसके बाद अगर आप खांस रहे हैं और अगर खांसने के बाद जो बलगम निकलता है वो अगर बहुत रूपी है, स्टिंगी है, बहुत चिपचिपा सा है, येलोइश कलर का है, तो काली बाइक्रोम बहुत अच्छा काम करती है। वो बहुत, आप काली बाइक्रोम 4 टाइम से ले लें, आपको कॉफ में बहुत आराम मिलेगा। तो ऐसी बहुत सारी मेडिसिन हैं जो अलग अलग जो भी आप सिम्टम्स देते हैं कॉफ के, उसके अकॉर्डिंग हम देते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप पे कोई कमेंट है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 9321953605। मैं टाइम मिलते ही आपको ज़रूर आंसर करूँगी। थैंक यू।